दोस्तों, जब पृथ्वी पर ताप और दाब बढ़ जाता है तो दाब बढ़ने से पृथ्वी के अंदर जो मिट्टी है लावा बनकर बाहर निकलने लगती है और इसी घटना को ज्वालामुखी कहते हैं। ज्वालामुखी पहाड़ी इलाकों में ज़्यादातर देखी जाते हैं, ज़्यादा फटते हैं और जब ये लावा ठंडा हो जाता है तो दोस्तों यही काली मिट्टी के रूप में परिवर्तित हो जाता है। काली मिट्टी कपास की खेती के लिए प्रसिद्ध है। दोस्तों ऐसी मोटिवेशनल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।